अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सारे भाई? ठीक है। ये दरिया के किनारे पे आए हैं लोग। इधर जो है ना वो मछलियाँ पकड़ रहे हैं, उनसे ख़रीदना चाह रहे हैं। अभी 3 या 4 बंदों से बात हुई है, वो कह रहे हैं अभी हमने एक भी नहीं अभी आगे जा रहे हैं, कुछ और इधर आदमी है वो पकड़ रहे हैं, उनसे पूछते हैं, अगर उन्होंने पकड़ी है तो उनसे ख़रीदेंगे। लेकिन अभी तक 4 से 5 आदमी पीछे गुजरे हैं, वो पकड़ रहे थे, उनसे तो मिली नहीं। आगे देखते आगे मिलती है या नहीं मिलती। अभी तक तो नहीं मिली। वो दूर अब खड़े हैं लोग, वो पकड़ रहे हैं, देखते हैं वो उन्होंने भी कुछ अभी पकड़ी है या वो भी अभी खाली हाथ है। ये दरिया का मेन किनारा है एड सुलेमान की डाउन स्ट्रीम पे जो है। ये अतराफ़ जितना भी ये वीरान है, गुंजान है, अभी सैलाबी सूरत हाल जितनी भी पीक पे थी, ये सारा पानी पानी था। जो पानी ये है किनारे से निकल कर ये सारा पानी था अतराफ़। अभी तो ये सारा खुश्क हो गया, पानी जो है वो कम हो गया, तो पानी अभी किनारे के नीचे चला गया है। तो ये देखें पानी जो है ना वो नीचे होने के बाद ये सारा नीचे से पल और रेत जो है वो सारी निकल आई है। सारा अभी वीरान है, पहले भी वीरान था, लेकिन जो घास बूटी इधर हो जाती थी अभी वो भी ख़त्म। अभी ये खुश्क हो गया है क्योंकि पानी पीछे से कम हो गया, सैलाबी कैफियत जो भी थी वो कम हो गई है। तो पानी जो था वो सारा किनारे के बिल्कुल नीचे चला गया, बहुत नीचे चला गया। तो नीचे से रेत बर्फरी ज़मीन जो है, इधर कोई चीज़ फसल नहीं काश्त होती सिवाय ये घास चारा जो होता है वो मवेशियों के लिए, वो हो जाता है थोड़ा बहुत। अभी आगे जा रहे हैं वो, कुछ लोग अभी पकड़ रहे हैं। पीछे से जितने लोगों के पास भी गुजरे हैं सबसे मालूम किया है, किसी के पास भी कुछ नहीं मिली मछली। ये वापस आ गए और आखिरी जो भाई बैठे थे पकड़ रहे थे उनसे भी नहीं मिली कोई मछली, तो अभी वापस आ रहे हैं। कह रहे हैं अभी पानी जो है वो बिफरा हुआ है और नया पानी आया हुआ है, तो उस वजह से नहीं मिली। तो अभी जा रहे हैं वापस। ये सूरत हाल थी, ये दरियाई मनाजर थे। काफ़ी ट्राई की है, वो लोग भी मायूस बैठे हैं और मैं भी खाली हाथ वापस जा रहा हूँ। अभी तक तो नहीं मिली उनसे। ये कोशिश कर रहे थे, ये दरियाई मछली जो है ना इसका टेस्ट अच्छा होता है, बाकी जो लोकल मिलती है वो होती है फार्म की, उसका टेस्ट इसके मुकाबले में थोड़ा सा कम होता है, अच्छा नहीं होता। तो ये प्रेफर सारे लोग करते हैं अभी फ्रेश जो मछली है दरियाई, उसको प्रेफर करते हैं ख़रीदने की, खाने की। इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है उसकी निस्बत से।